हाय गाइस, आज एक ऑर्डिनरी संडे है। तो आज हमारा जो आज का प्लान है वो ये है कि हम पहले तो बाहर जाएंगे। मौसम बहुत अच्छा है तो बाहर जाके जो असल में प्लान था वो ये था कि आज हमने गाड़ी को धोना है, टेस्ला को, बाहर मशीन में। और फिर साथ ही हमने जो है वहाँ पे जब होंगे तो हम वहीं करीबी चार्जर है टेस्ला का, तो उसको चार्ज करेंगे। और फिर जब बच्चे और पूरी फैमिली सब तैयार हैं, संडे है, तो फिर हमने कहा सब भी बाहर जाके ऐसा करते हैं कि कुछ खा पी लेते हैं साथ ही, तो एक किस्म की आउटिंग हो जाएगी हम सब की। तो अभी जो है हम सब तैयार हो रहे हैं। अच्छा, ये देखिए अभी जो है बाहर आने वाली है, अप्रैल आने वाला है। तो ये देखें घास कैसा हो गया। और ये इस पे अभी तक सेब के दरख्त पे अभी तक कोई सेब नहीं निकला, अभी शुरू नहीं हुआ, अभी सीजन नहीं हुआ। ये देखें अभी धोने से पहले ये कैसी है, देखते हैं मशीन में कितना अच्छा धोती है। यूजुअली मैं इसको मशीन में भी धोता हूँ और मैं ख़ुद भी धोता हूँ हाथ से, लेकिन आज मैं क्योंकि अभी विंटर ख़त्म हुआ है और नया सीज़न यानी समर शुरू हो रहा है, तो वो विंटर में जो है यहाँ पे बहुत सा नमक और वो इस्तेमाल किया जाता है सड़कों पे। तो वो नमक हटाने के लिए सबसे मैंने कहा बेस्ट ये है कि पहले मशीन में धो लूँ और फिर हाथ से धोएंगे। सो आज जो है संडे है तो आज फ्री है, यहाँ पे पार्क कर सकते हैं। और यहाँ केबल कार ऊपर तक जाती है इस पहाड़ तक, वो आपको नज़र आ रहा होगा वो सामने। और आर्यन आहिल के लिए वो ले कप हमने लिए, इसमें ये हॉट चॉकलेट पीते होते हैं। आर्यन ये पापड़ है, कैसे लगे आपको? नहीं अच्छे लगे। अहिल आपको कैसे लगे? आपको अच्छे लगे हैं? तो आर्यन इसको सेकंड चांस देना चाहता है इस बार जो है, बीच में सारी चीज़ें डाल के। ये पापड़ जो होते हैं थोड़े सख्त होते हैं। ये इनकी स्पेशलिटी है। सीधा पापड़ एपेटाइजर क्यों है? मैं तो ये खा के मेरा पेट बढ़ जाता है, इसमें इतना घी होता है। मुझे बेसिकली पापड़ इतने भी पसंद नहीं है। अगर मैं खाऊं तो वो सिर्फ शाम को, यानी खाने के बगैर, यानी स्नैक्स के तौर पे अलग, खाने के साथ यानी एज एपेटाइजर ना शौक से खाऊँ। लेकिन सीधा मुझे लग रहा है कि बहुत शौक से खा रही है। और हम वो खाते थे।
बिंदालू इतना अच्छा लगा कि सैदा ने फिर से बिंदालू मंगाया है। और ये जो है ये मुर्ग पश्तून है, ये वाइट डिश है, कैशू नट्स और चिकन की डिश है, सिजलिंग। यहाँ तक कि खाना अगर आहिल को भी अच्छा लगे तो फिर खाना बहुत मज़े का। सैदा आपको कैसा लगे? कितना नंबर देंगे पकाना में? मैं दूँगा, मैं सर्विस भी बोल देती हूँ और यानी खाना भी बहुत मज़े का था, तो मैं इसको दूँगा आई थिंक 10 में से 8। 10 में से 8 आप? मैं इधर से 8 और यहाँ कितने नंबर देंगे? आहिल आप कितने नंबर देंगे इसको 10 में से? कोशिश करना फिर बच्चों ने आइसक्रीम तो खानी होती है, चाहे वो समर हो या विंटर हो। और हमारा मीठा हमारा मीठा। तो ये बंस और कॉफ़ी ले आया हूँ और अभी जो है मुझे यहाँ से ये कोड मिला है। सो ये जो है ये मशीन का वो है, इसके अंदर यहाँ पे इसको धोना है। मुझे एक कोड मिला है जो कि मैंने कोड इसके अंदर पंच करना होगा और फिर हॉट हो जाएगा 580991। कि चार्ज हो रही है और कनेक्शन सही है, स्टैब्लिश्ड हो गई है। देख सकते हैं स्पीड इसकी कितनी है, कितनी स्पीड पे ये चार्ज करता है। अभी ये अभी 216 किलोमीटर पर आवर पे ये चार्ज कर रहा है। और अभी फाइनली जो है इतना कुछ खाने पीने के बावजूद इनको आर्यन आपने क्या खाना था? आहिल नहीं क्या खाना? खाना होगा।